बहुत जल्द इस देश में एक नया कानून जारी होगा बहुत जल्द इस देश में एक नया कानून जारी होगा दूला वही बनेगा जो सरकारी होगा अब सुनिए लोग लोग मेरे हर लवज पर दाद देते हैं लोग मेरे हर लवज पर दाद देते हैं मगर अफसोस मेरे जाने के बाद देते हैं और सुनिए ये बच्चों के लिए है कि वो नटखट उम्र के कच्चे नहीं आते शरारती, मन के सच्चे नहीं आते बंद कमरों में गुजर रहा है बचपन अब मैदानों में बच्चे नहीं आते अब मैदानों में बच्चे नहीं आते और माली ने सब पोधे ये कहकर उखार दिये माली ने सब पोधे ये कहकर उखार दिये अब इन पर फूल अच्छे नहीं आते अब सुनिए उसको दूआ भी देनी है कि जाओ अपना घर बसाओ जाओ अपना घर बसाओ खुश रहो बेटी होने का फर्ज निभाओ खुश रहो महबत का अंजाम तो देख चुकी हो तुम अब उसी की होकर रह जाओ खुश रहो आखों में समंदर रखने को मैं ही बहुत हूँ तुम हसो मुस्कुराओ खुश रहो मुझे हमेशा शिकायत रही तुम मानते नहीं मेरी बस इस बार मान जाओ खुश रहो और यह सुनिए कि वो शक्स उतना बुरा तो नहीं जिसे शिकायत है मैं मरा क्यू नहीं खंजर से लगाता है मेरे जखमों पर मरहम फिर पूचता है जखम भरा क्यू नहीं अगर मैं बता दूँ ये राज तो दुश्मन भी मुरीद हो जाएं अगर मैं बता दूँ ये राज तो दुश्मन भी मुरीद हो जाएं कि मौत सामने थी मैं डरा क्यूं नहीं अब सुनिए आप सब जितने भी लोग हैं आप से मेरे कुछ सवाल है कभी हस्ते हस्ते रोय हो कभी रोते-रोते सोये हो कभी दिल पर जखुम खाए हैं कभी आशु छपाए हैं कभी पत्थर होकर पिगले हो कभी घर से मरने निकले हो कभी खुद को खोकर देखा है कभी पागल होकर देखा है आशिक की यही पहँचान होती है कैसे कह दिया तुमने महबबत आसान होती है सुनिए कि आज नहीं तो कल होगा अपना मिलन मुकमल होगा आज नहीं तो कल होगा अपना मिलन मुकमल होगा नाम तो नहीं उसकी पहचान बता सकता हूँ बिखरी हुई जुलफे होंगी आँखों में काजल होगा बिखरी उई जुल्फें होंगी आँखों में काजल होगा और मेली हालत देखकर हकीम भी लोट गया वापस फक्त इतना कह गया ये अभी और पागल होगा बे परदा तुम्हारा हर बहाना हो गया तुम्हें जानते हुए जमाना हो गया तुम्हें जानते हुए जमाना हो गया वो सिर्फ मेरा दोस्त है कुछ नया बताओ ये बहाना बहुत पुराना हो गया कि बुरा वक्त बुरा वक्त गुजरतो नहीं गया कहीं में समवरतो नहीं गया बुराईया तारीफ में बदल गई यार कहीं में मरतों नहीं गया यार कहीं में मरतों नहीं गया नजर अंदाज करने वाले भी नजर रखने लगे कहीं में निखरतों नहीं गया और कहां है वो शक्स जो मेरे एब बताता फिरता है कहीं मेरे घरतों नहीं गया शुक्रिया और ये आखरी कि मैं उससे मिलने कल गया था जब सूरज ढल गया था मैं उससे मिलने कल गया था जब सूरज ढल गया था हलकी बारिस थी अंधेरी रात थी और वो मेरी बाहों में हलकी बारिस थी अंधेरी रात थी और वो मेरी बाहों में यार मैं फिसल गया था यार मैं फिसल गया था और वो खता मुझसे आखिर में हुई पहले में कई बार समखल गया था और उस वक्त पूछा था तो उसकी भी हाँ थी अब कहती है मेरे मुझसे निकल गया था